आप लोगों से शुरुआत होगी जी। सब लोग अपने मन की बात करेंगे, बिल्कुल बात करें सभी लोग, तो गाना शायरी कुछ भी हो। और पतियों के लिए तो गालियाँ भी चलेंगी जो लोग देते हैं, वो भी बात अच्छी लगी। मेरा नमस्कार। नमस्कार सर, नमस्कार। और फुटेज में लेना मेरे को। हमारे तलाई घर में आप सभी का तलाई घर स्वागत है। आपका घर है, कोई असुविधा हो तो पहले क्षमा प्रार्थी है। पीछे का गिरे वाले पीछे देखते पीछे काश ये ग्रुप के लिए एक बार जोरदार तालियां हो जाए। और हमारे बीच में मेरे भाई राकेश जी भी आज आए हैं थोड़ी देर के लिए, एक बार इनके लिए भी जोरदार तालियां। तो एक दो लाइनों का एक शेर याद आ रहा है सर। वाह जी वाह। ये जाम वाले कहाँ हैं सर? सर आपकी दुकान में जाम कहाँ जाएगा? जाम जहाँ वहाँ दुकान। कि जाम पे जाम छलकाए जाते हैं, जाम पे जाम छलकाए जाते हैं, हम तो वो हैं जो दूर से ही तरसाए जाते हैं। मुझे तो एक पुराना गाना आता है तो आप लोगों को चिपकाऊंगा, मुझे जबरदस्ती भी होगी आप लोगों के साथ में। मैं तालियां पहले बजवाता हूँ, सब बात का भरोसा नहीं क्या होता है। छलकाए जा आइए आपकी। तो अब यहाँ पे शर्मा जी के वाइफ के द्वारा एक सुंदर गाना जो पहाड़ी गाना वो सुनाएंगे। आइए आपको सुनाएं। मोर जो बोले हो पारलिया बनिया, मोर जो बोले हो आवाजी ने मोरी निंदरा चुराई हो, आवाजी ने मोरी निंदरा चुराई हो। सजले बंदूकी हो सजले शिकारी हो, दिए भला ता मोर मार गिराना, दिए भला ता मोर मार गिराना, मोरी निंदरा चुराई हो, आवाजी ने मोरी निंदरा चुराई हो। Thank you. I always miss my wife, right? She's brilliant, brilliant. When she came in my life, my life, changed completely. मुझे इश्क है तुझी से, ओ मेरी जान जिंदगानी,
तेरे पास मेरा दिल है, मेरे प्यार की निशानी, मुझे इश्क है तुझी से, ओ मेरी जान जिंदगानी, तेरे पास मेरा दिल है, ओ मेरे प्यार की निशानी, ओ मेरी जिंदगी में तू है, मेरे पास क्या कमी है, जिसे गम नहीं फिजा का वो बहार तूने दी है, ओ मेरी जिंदगी में तू है, मेरे पास क्या कमी है, तुझे गम नहीं फिजा का जो बहार तूने दी है, ओ मेरे हाल पर हुई है, ओ मेरे हाल पर हुई है, ओ तेरी खास मेहरबानी, मेरे पास, ओ तेरे पास मेरा दिल है, ओ मेरे प्यार की निशानी। को रिकॉर्ड तो होने दो। अरे दोबारा बोलो, बहुत बड़ी बात बोली दोबारा आवाज नहीं आवाज नहीं क्या बात यार ये शब्द मेरे चुराने पड़ेंगे सही यही बोलना पड़ेगा ये सबके सब जानते हैं कि मैं इनको कितना प्यार करती हूँ और मैं इनके बिना रह नहीं सकती। बस लड़ाई बहुत होती है। तेरा प्यार और रोना मत। कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल आ जाए, तुम देना साथ मेरा, ओ हमनवा। ब्रिलियंट। ये मेरी जिंदगी में हमेशा थे, हमेशा है, हमेशा है। वाह अमेजिंग। उसके अलावा मेरी जिंदगी में 3 फैमिली और है जिनके लिए मैं गाना चाहूंगी। अच्छा। मेरी जिंदगी सवारी मुझको गले लगा के खा दिया पलक पे, मुझे खाक से उठा के, यारा तेरी यारी को मैंने तो खुदा माना, याद करेगी दुनिया तेरा मेरा अफसाना, तेरे जैसा यार कहाँ याद करेगी दुनिया तेरा मेरा अफसाना। जबरदस्त ब्रिलियंट। से हमारी ज़िंदगी में आई तब से एक अलग सा स्ट्रेंथ मिला, क्योंकि जीवन में अकेलापन बहुत था, और जब से वो साथ आई तो एक तरह से मैं उसे स्ट्रगल का दिन मानता हूँ। आज भी जो कुछ भी है, जो कुछ भी पाया हूँ उसके साथ से पाया हूँ। बिल्कुल सेम लाइन्स मैंने बोली थी सर। बता रहा हूँ मैं आपको, मैंने भी। कंटिन्यू, बढ़िया हो रहा है। बड़ी दूर नजर वाह जी वाह, ये तो बड़े छुपे रुस्तम निकले। बंद करके झरोखो ओहो, जरा बैठी जो सोची, मन में तुम ही मुस्काए, ओहो, मजा आ गया जी। तुम ही मुस्काए, एक मन था मेरे पास अब खोने लगा है, क्या बात है सर, कहाँ थे? पाकर तुझे हाय मुझे कुछ होने लगा है, एक तेरे भरोसे भाभी पहली बार सुना है हमने ये। सब सुरीला भूल के, गान दो, गान दो, गान दो, पावर मिलती है कोई नहीं। ओह, I would like to thank Sarma ji for giving such a wonderful night today over here, because this is third year we are coming over here with our family
third year. We are coming with our family over here to enjoy this night. This becomes success only because of Sarmaji. Please clap for Sarmaji. This is the only opening night. Secondly, the accommodation of Sarmaji is really wonderful. Everything as per whatever we are thinking, it is more than that. So, शर्मा जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद सबसे पहले. एंड सेकेंडली सबसे बड़ा रोल लाइफ में हमेशा हर किसी आदमी के पीछे जो सक्सेसनेस होती है वो किसका हाथ होता है? मैं बीवी होती है. कोई नहीं बोल नहीं सकते और कोई. So that's right. So I have also the Rekha who has changed my life, who has changed me, and who has changed everything in my life. Wonderful. So I would like to big thanks for Rekha for giving a wonderful life and support me in every steps of my life. Wow, come on. So big thanks to Rekha and everybody over here who came to enjoy this party. Thank you so much, especially sir आपको आप आए और आपने एक फैमिली की तरह एंजॉय करा. So thank you so much. I love you. तो एक छोटा सा सॉन्ग जो टच करता है मेरे हार्ट को और मैं अपनी वाइफ के लिए मेरी पार्टनर के लिए मैं वो गाना गाना चाहता हूँ. सो प्लीज कोई गलती हो तो माफ करें. थैंक यू सो मच. पर अब हम माफ नहीं करेंगे. हम नहीं करेंगे. अब मैंने बोला हम नहीं करेंगे. दिल के पास तुम रहते हो. क्या बात है. वाह ओके भाई. दिल के पास तुम रहती हो. जीवन मीठी प्यास तुम कहती हो. पल पल दिल के पास तुम रहती हो. So guys, thank you so much. थैंक यू. मैं आवाज स्टॉप करूंगा और शर्मा जी को रिक्वेस्ट करूंगा आए और अपनी तरफ से गाना दे. और मैं भाभी जी को रिक्वेस्ट करूंगा वाइफ ऑफ शर्मा जी प्लीज कम ओवर हियर.